Bismillahir Rahmanir Rahim. I'm Sanaullah, your teacher for the subject of Pakistan Studies for class 10th. This is the first term syllabus, first week and first online lecture for 10th class Pakistan Studies. We start from chapter number 5 because already first four chapter you learned a 9th class, so we start chapter number 5, History of Pakistan, second phase after dismemberment of Pakistan. As you already studied the dismemberment of Pakistan in 9th class, it was a sad history of Pakistan. When Pakistan came into existence, it had a province of Bengal also, which was later on called East Pakistan, and now the territory of Pakistan was called the West Pakistan at that time. During Indo-Pak War 1971, the Indian Army captured capital of Bengal, Dhaka, and this incident called the fall of Dhaka on December 16, 1971, and Pakistan was dismembered. The Pakistan Army was surrendered on 16 December 1971 at Dhaka. So after the dismemberment of Pakistan, Zulfiqar Ali Bhutto took over the charge of affair of the government of Pakistan. This is called the Z.A. Bhutto era. This is the topic of our first lecture. We discuss the major policies adopted by Bhutto government for economic reforms, policy of nationalization, labor reform, agriculture reforms. The map in which it represents the West Pakistan and East Pakistan here. So there is no land connection between West and East Pakistan, and the both wings were connected through sea route, East and West Pakistan, having the Muslim majority at the time of independence 1947. So this part, the East Pakistan, was dismembered on 16 December 1971 from rest of Pakistan. Z.A. Bhutto era 1971 to 1977, this called the era of Bhutto government. After the dismemberment of Pakistan, Zulfiqar Ali Bhutto came in power in 1971, and General Yahya Khan was resigned. Bhutto held office of the President of Pakistan as well as Chief Marshal Administrator on 28 December 1971. He was the first civilian Chief Marshal Administrator of the country. Now we discuss some important aspect of his government policies. This is the map of the rest of Pakistan after dismemberment, and now this is called now the Islamic Republic of Pakistan, having four major provinces: Punjab, Sindh, Balochistan and KPK, and the areas of the state of Jammu and Kashmir, Skardu, Gilgit, Baltistan as a disputed territory. Zulfiqar Ali Bhutto was advocate of socialism. It was a slogan of his election campaign, and the people of Pakistan supported on his vision. So Zulfiqar Ali Bhutto was liked socialism. He was influenced by the socialist system. So he was one of the advocate of socialism in Pakistan.
As before start of topic, we must understand the difference between capitalism and socialism. What is the capitalism? What is the socialism? So we must understand before start of the topic, so we can easily understand the policies of Bhutto government. Capitalism. The present world is adopted a policy of capitalism. The present world is a capitalist world. Capitalism is an economic system in which the major portion of production and distribution is in private hands. कोई भी शख्स है वो अपनी जो है वो कोई भी शख्स अपने सलाहियतों के बलबूते पर तरक्की कर सकता है, अपने पास पैसे रुपए रख सकता है, कंपनियां खोल सकता है, मकान बना सकता है, ज़मीन खरीद सकता है, यानी फ्रीडम है, आज़ादी है इंसान को. तो कैपिटलिज्म जो है ये फ्री इकॉनमी कहलाती है, फ्री मार्केट इकॉनमी होती है, इंसान आज़ाद होता है. आप समझ लें कि जो है ना इंसान के ऊपर जो पाबंदियां हैं वो ज़्यादा नहीं होती, थोड़ी कम होती हैं इस पे. ऑपरेटिंग अंडर अ प्रॉफिट ऑफ मार्केट सिस्टम और मार्केट ओरिएंटेड इकॉनमी. तो कैपिटलिज्म को मार्केट इकॉनमी, मार्केट ओरिएंटेड इकॉनमी कहा जाता है, ट्रेड रिलेटेड इकॉनमी कहा जाता है. तो इसके अंदर कोई शख्स इंडस्ट्री लगाता है एक, तो उसके बाद उसको बाद में वो 100-200 इंडस्ट्री पे पहुंच जाती है, मार्केट से प्रॉफिट लेता है, सूरत हाल के मुताबिक चलता है. अगर देखता है कि मार्केट में चीज़ों की शॉर्टेज होगी तो कीमत बढ़ा देता है, ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा हासिल करने की कोशिश करता है. तो दिस कॉल्ड द कैपिटलिज्म. द की फीचर ऑफ द कैपिटलिज्म आर द एग्जिस्टेंस ऑफ कंपनीज, प्रॉफिट मोटिव, कंपटीशन एंड प्राइवेट प्रॉपर्टी. इन इंसान अपनी ज़ाती जायदाद रख सकता है, अपनी मेहनत पे, अपनी सलाहियतों के बलबूते पे. कंपटीशन इसमें रहती है मुख्तलिफ कंपनीज़ के दरमियान. ज़ाहिर है अगर कंपनीज़ जो है वो कंपटीशन इसलिए रखती हैं ताकि उनका माल ज़्यादा बिके, वो अपने आप को बेहतर से बेहतर, खूब से खूबतर बनाने की कोशिश करती हैं, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं मुख्तलिफ तरीक़ों से ताकि उनका माल सेल आउट हो सके. और प्रॉफिट मोटिव इस हवाले से होता है कि ज़ाहिर है ये प्राइवेट इंटरप्राइजेज हैं, तो प्राइवेट इंटरप्राइजेज में वही शख्स मार्केट के अंदर रहता है जिसके पास प्रॉफिट है. जो लॉस में जाता है वो मार्केट से आउट हो जाता है, नुकसान उठा के वो फकीर बन जाता है. सोशलिज्म. अब देखते हैं सोशलिज्म क्या है जिसके ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब जिसे पसंद करते थे. सोशलिज्म इज एन इकोनॉमिक सिस्टम करेक्टराइज बाय द पब्लिक ऑनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी. पब्लिक ऑनरशिप का मतलब है गवर्नमेंट के पास कंट्रोल हो, पब्लिक में ये आ जाता है, सारे लोग जो है ना वो पब्लिक का हिस्सा हो जाते हैं, गवर्नमेंट स्टेट का हिस्सा हो जाते हैं, हर शख्स जो स्टेट का हिस्सा हो जाता है, इसको पब्लिक ऑनरशिप कहते हैं. पब्लिक ऑनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी एंड अ प्लान्ड इकॉनमी. एक जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो गवर्नमेंट बनाती है, वो देती है प्लानिंग करके कि ये विजन है हमारा 2020 का, ये 2025 का, ये 2030 का एक विजन देती है. सोसाइटीज इक्विपमेंट इज नॉट ओन्ड बाय इंडिविजुअल बट पब्लिक बॉडीज़. तो गवर्नमेंट जो है ना मुख्तलिफ पब्लिक बॉडीज़ बनाती है, कोऑपरेटिव सिस्टम बनाती है, मुख्तलिफ किस्म की जो है वो इदारे बनाती है, और वो फिर सारे को एडमिनिस्टर करते हैं. तो कोई एक शख्स अपने पास जो है ना वो जायदाद नहीं रख सकता, फैक्ट्री नहीं रख सकता, अपने मकानात नहीं रख सकता, ज़मीन नहीं रख सकता. गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि इसके पास कितनी प्रॉपर्टी होनी चाहिए, कितनी दौलत रख सकता है. जो एक्स्ट्रा दौलत होती है गवर्नमेंट इस पर कब्जा कर लेती. सोशलिज्म डिपेंड ऑन सेंट्रलाइज प्लानिंग रादर देन ऑन द मार्केट सिस्टम. मार्केट सिस्टम ये कि हर शख्स आज़ाद है, हर एक की अपनी अपनी पॉलिसी होती है, कंपटीशन का एक माहौल होता है, जबकि सोशलिज्म में ऐसा नहीं होता, ये सेंट्रलाइज होता है, यानी गवर्नमेंट ही पॉलिसी बनाती कि क्या करना है क्या नहीं करना. ठीक है. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज एंड क्रूशियल इकोनॉमिक डिसीजन आर मेड बाई गवर्नमेंट. तो याद रखें गवर्नमेंट ही ये बताती है कि इनकम किस तरह डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, रिसोर्सेज को किस तरह लोगों तक को एलोकेट किया जाएगा,
और जो इकोनॉमिक डिसीजंस हैं वो गवर्नमेंट खुद करती है, इंडिविजुअल नहीं कर सकता। इसकी एग्जांपल में जाएंगे कि कौन सी ऐसी दुनिया की स्टेट थी जिन्होंने ये सोशलिज्म को अडॉप्ट किया था। तो फार्मर यूएसएसआर, यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ रशिया, अब तो ये मुल्क नहीं है दुनिया में, इसकी जगह रशियन फेडरेशन वजूद में आ गया है, लेकिन आज से हम 20-25 साल पहले चले जाएं तो इस नाम का एक मुल्क हुआ करता था। सो द इकॉनमी ऑफ यूएसएसआर वाज द सोशलिस्ट इकॉनमी। ऑल मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स इंक्लूडिंग मिलिट्री हार्डवेयर, बैंक्स, इंश्योरेंस कंपनीज, ट्रांसपोर्टेशन कंपनीज, पावर कंपनीज एंड ऑल बिजनेसेस इधर स्मॉल मीडियम और लार्ज आर अंडर गवर्नमेंट कंट्रोल। कि आपने अगर कोई कहीं रिहाइश इख्तियार करनी तो गवर्नमेंट की तरफ देखेंगे, वो आपको फ्लैट दे दें या आपको ज़मीन पर मकान दे दें, या अब आपकी किस्मत थी। इवन दो कि आपकी एजुकेशन पे भी पाबंदी थी, अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हैं गवर्नमेंट आपको इंजीनियर बनाना चाहती तो आप इंजीनियर ही बनेंगे। तो यानी आपके ज़िंदगी के हर आस्पेक्ट्स पर गवर्नमेंट का कंट्रोल था, यहाँ तक कि आपकी सोच पर भी गवर्नमेंट का कंट्रोल था। आप वही सोचेंगे जो गवर्नमेंट सोचती है, उसके अगेंस्ट नहीं जा सकते थे। तो ये एक ऐसी सोसाइटी है जो बड़ी कंट्रोल सोसाइटी होती है, और ये गवर्नमेंट के ही बनाए हुए रूल्स रेगुलेशन में जकड़ी हुई सोसाइटी होती है, एक बंद सोसाइटी कहते हैं। ठीक है, तो अब हम आते हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म्स ऑफ ज़ेडे भुट्टो गवर्नमेंट। तो यहाँ लेक्चर करने से पहले ये समझ लें कि जो सिस्टम में खामी और खूबी या ख़राबी क्या है। जो कैपिटलिस्ट इकॉनमी होती है उसमें यह है कि एक डेवलपमेंट यानी तरक्की का रास्ता मौजूद रहता है कि आप जो है वो ज़्यादा ज़्यादा आगे तरक्की करें, ज़्यादा ज़्यादा आप आगे जाएं। ठीक है, बेहतर खूब से खूब तर की तलाश जारी रखें। इसमें इंसान की सलाहियतों का इस्तेमाल होता है, जबकि ये जो सोशलिस्ट इकॉनमी है इसके अंदर जो है वो कंपटीशन नहीं होता, सब कुछ स्टेट के पास होती है। तो एक शख्स बेकार है, काम नहीं करता, कुछ भी नहीं करता, तो उसको भी मिल रहा होता है, और जो काम करता है तो उसको भी उतनी मिलता है जो एक बेकार और निकट्ठू को मिलता है। ये अलग बात है कि आपके लिए कोई इंसेंटिव रख दिया जाए, वो एक अलग इशू है। ठीक है, तो दूसरा ये कि गवर्नमेंट के अंदर अगर अच्छे लोग होंगे तो ज़ाहिर है स्टेट अच्छी तरह चलेगी, लेकिन करप्ट लोग आ जाएं तो सारा सिस्टम बैठ जाता है। ठीक है, इसमें भी लोग नाजायज़ दौलत जो है ना बाहर मुल्कों में रखना शुरू करते हैं। ऐसा ही वो सोशलिस्ट कंट्रीज़ हैं, बाद में पता चला कि उन लोगों ने सोशलिज्म का नारा तो दिया, लेकिन क्या है कि वो खुद भी दौलतमंद होते गए, लोगों को लूट कर ही दौलतमंद होते गए, और उन्होंने लूट मार का पैसा अपने सोशलिस्ट कंट्री में रखने के बजाय बाहर कैपिटलिस्ट कंट्री के अंदर रखा, जायदादें बनाई, और उनका अपनी गवर्नमेंट्स को नहीं पता था, और खूब उन्होंने करप्शन की, क्योंकि हर चीज़ जो है ना गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती है और कोई उन पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ बोल नहीं सकता, क्योंकि ज़ाहिर है हर चीज़ स्टेट कंट्रोल कर रही होती है, आपको स्टेट का दुश्मन तस्वर कर लिया जाता है अगर आप पॉलिसीज़ के अगेंस्ट बोलेंगे। तो इसमें करप्ट लोग खूब फलते फूलते हैं। जबकि मार्केट इकॉनमी जो है उसमें याद रखिएगा, उसमें अगर कोई शख्स जो है वो काम ना करे, कोई इसी तरह की उल्टी सीधी हरकत करे, तो वो लॉस उठा के मार्केट से गायब हो जाता है, निकल जाता है, उसका कोई पता नहीं होता कहीं तक। अब हम अपने टॉपिक की तरफ आ जाते हैं, क्योंकि आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि सोशलिज्म और कैपिटलिज्म में फ़र्क क्या होता है। तो भुट्टो गवर्नमेंट ने सबसे पहले जो सोशलिस्ट इकॉनमी यही होती कि हर चीज़ का पर गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, इंडिविजुअल जो है उसके पास कम से कम दौलत होती है, कम से कम कंट्रोल होता है। तो दिस कॉल्ड द पॉलिसी ऑफ नेशनलाइजेशन, कि लोगों की जो है वो कारखानों पर, ज़मीनों पर और जायदाद पे, उनके कारोबार पर गवर्नमेंट कब्ज़ा कर ले। तो दिस कॉल्ड द नेशनलाइजेशन, डिक्लेयर कर दे कि ये सारा का सारा गवर्नमेंट के एसेट्स हो गए हैं, अब ये गवर्नमेंट रन करेगी, इंडिविजुअल रन नहीं करेगा। बाय 1971 60% ऑफ द कंट्रीज इंडस्ट्रियल एसेट्स एंड 80% ऑफ
the insurance business owned by 22 families. Zulfikar Ali Bhutto was advocate of socialism, hence he implemented socialist agenda. On December 22, 1971, passports of the 22 capitalist families were confiscated and industrial license of more than rupees 100 million were issued to 19 companies were declared illegal. On 2nd January 1972, Mr. Bhutto is issued an ordinance and 10 heavy industries were nationalized. On 16th January 1972, 11 more industries were nationalized. Following industries were nationalized: automobile industry, chemical industry, consumer goods industry, steel industry, heavy equipment industry, petrochemical industry, cement industry, social welfare services industry, tractor industry, heavy electrical equipment industries. On the second phase, Zulfikar Ali Bhutto government nationalized the banks and insurance companies. The big capitalist families had their own banks and insurance companies, which were encouraging the capitalist system. As the Bhutto government adopted socialist policies, all insurance companies were nationalized and merged under the control of State Life Corporation. On 1st January 1974, banks were nationalized. So this was the policy of nationalization. के government ने हम यूँ कह सकते हैं कि दिन की रोशनी में इन बेचारों के ऊपर डाका डाल के इनका जो है वो सब कुछ छीन लिया. ये बेचारे रात को अमीर थे और सुबह होए तो ये फ़कीर हो गए. इसका बड़ा नुकसान हुआ. पाकिस्तान से जितने भी इन्वेस्टर थे वो भाग गए बाहर मुल्क, और जितने बेहतरीन दिमाग हैं वो बाहर मुल्क भाग गए. और जो गवर्नमेंट के जिन ऑफिसर्स को इन कारखानों पे लगाया गया, उनको तजर्बा कोई नहीं था इन कारखानों का, वो सही तरह चला नहीं सके. और उसका एंड रिज़ल्ट ये हुआ कि ये सारे कारखाने डूब गए, गवर्नमेंट के ऊपर बोझ बन गए, और गवर्नमेंट को फिर ये सारे कारखाने जो है ना प्राइवेटाइज करने पड़े. ठीक है, क्योंकि ये गवर्नमेंट की इकॉनमी पे बर्डन हो गए, और हुकूमत दुनिया वालों से कर्ज़ा ले ले के फिर ये कारखाने चलाने लग गई, बजाय प्रॉफिट देने के ये सब नुकसान में चले गए, और पाकिस्तान पे बोझ बन गए. और हुकूमतें कर्ज़े ले ले के फिर ये कारखाने चला रही थी, और आखिरकार इन्हें इन कारखानों से जान छुड़ानी पड़ी. इससे पहले पाकिस्तान इकनॉमिकली बहुत ज़्यादा तरक्की कर रहा था, एशियन टाइगर बनने के चांसेस थे, लेकिन नेशनलाइजेशन की पॉलिसी ने ये सब कुछ इसका बेड़ा गर्क कर दिया. हमारी इंडस्ट्री तबाह हो गई, और जो हमारा इकोनॉमिक सिस्टम था वो भी डिस्ट्रॉय हो गया, क्योंकि जो कम्पिटेंट लोग थे वो भाग गए, और पीछे जो नायल लोग रह गए उन्होंने करप्शन को फ़रोग दिया. पाकिस्तान की सोसाइटी बेसिकली एक करप्ट सोसाइटी में कन्वर्ट हो गई. गो के सोशलिज्म एक अच्छी चीज़ है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि इसके चलाने वाले लोग अच्छे हों. अगर करप्ट लोग आएंगे तो एक अच्छा सिस्टम भी बर्बाद हो जाता है. अब आती हैं लेबर रिफॉर्म्स की तरफ. लेबर रिफॉर्म्स ऑफ जुल्फिकार अली भुट्टो गवर्नमेंट. सोशलिज्म का एक इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट लेबर वेलफेयर, इसी नारे के ऊपर सोशलिस्ट सोसाइटी कायम हुई थी. लेबर्स आर एन इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ सोशलिस्ट एजेंडा, हेंस लेबर रिफॉर्म वर इंट्रोड्यूस्ड ऑन 10th February 1972. द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द लेबर्स वर इंक्लूडेड इन द एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज. Annual bonus equal to 1 month's salary was announced. Every labor would have the right of old age pension, insurance and gratuity. Medical facilities under the social security scheme would be given to the laborers. The working time of the laborers was rescheduled 48 working hours within a week. तो ये जहन में रखिएगा कि लेबर्स को बहुत ज़्यादा इसमें मराहत मिली है. एक तो उनको जो एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीज़ इनका मेंबर भी बना लिया गया है, फिर
फिर एनुअल बोनस में एक वन मंथ सैलरी, ये काफ़ी बेनिफिट है उनके लिए, ठीक है। फिर इससे पहले लेबर्स जो है वो काम के काबिल नहीं होते थे तो उन्हें निकाल दिया जाता था, जब तक वो काम के काबिल होते थे कारखानेदार उनसे काम लेता था। तो अब उन्होंने कहा कि नहीं, ओल्ड एज पेंशन मिलेगी कि अगर बूढ़े हो जाते हैं, तो EOBI के नाम से एक इदारा बनाया गया है, एम्प्लाइज ओल्ड एज बेनिफिट इंस्टीट्यूशन, तो इसके ज़रिए इनको पेंशन दी जाती है ताकि बुढ़ापे में इनका सहारा बनता है। तो इसमें जितनी कंपनीज हैं वो अपना शेयर पे करती हैं और एंड पे ना उसी की मदद से इनको पेंशन दी जाती है। फिर इनकी इंश्योरेंस कराई गई कि अगर हादसे में मर जाएं या कोई काम के दौरान इनके साथ हादसा हो जाए, माजूर हो जाएं, तो ये इनको एक रकम मिल जाए जिससे गुजर बसर हो सके, गुजारा कर सकते। ग्रेजुएटी जो है वो आपको रिटायरमेंट के वक्त मिलती है, कि जब आप काम के काबिल नहीं रहते, रिटायर हो जाते हैं, तो उस वक्त आपको कोई एक बड़ी अमाउंट पैसे की मिलती है, उसको ग्रेजुएटी कहते हैं। मेडिकल फैसिलिटीज़ जो है वो दी गई कि आप बीमार भी होते हैं तो उनको मेडिकल फैसिलिटीज़ जो है ना फ्री दी जाएगी और सोशल सिक्योरिटी स्कीम के तहत दी जाएगी। इसमें सोशल सिक्योरिटी में भी कंपनीज अपना शेयर डालती हैं, पैसा जमा कराती हैं, और मुख्तलिफ इंश्योरेंस कंपनियाँ होती हैं मेडिकली, तो उनके पैनल पे फिर ये सारे लोग होते हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ इस तरह मिलती हैं। जो काम का दौरानिया है उसको भी बेहतर बनाया गया, कि पहले लोग जो है बहुत ज़्यादा ज़्यादा काम करते थे, पैसे थोड़े मिलते थे, अब उनको आराम के लिए भी एक वक्त दिया गया, वर्किंग आवर्स कम कर दिए गए। एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स ऑफ ZA भुट्टो गवर्नमेंट, तो हम देखते हैं कि एग्रीकल्चर रिफॉर्म में क्या क्या है। ज़रा सोशलिस्ट एजेंडे पे आए थे। सोशलिज्म में तो ये होता है कि ज़मीन को प्राइवेट बंदा रख नहीं सकता, गवर्नमेंट सारी ज़मीन पर कब्ज़ा कर लेती है और फिर वो किसानों में तकसीम कर देती है, जब तक किसान उसके ऊपर काश्तकारी करते रहते हैं वो फ़ायदा उठाते हैं, और जब वो किसी काबिल नहीं होते तो फिर उनको दे दिया जाता है जो काश्तकारी कर सकें, ठीक है। लेकिन चूंकि पाकिस्तान के अंदर जो है वो प्राइवेट लैंड ओनरशिप थी, और भुट्टो गवर्नमेंट में जितने भी भुट्टो के MNA MP इलेक्ट होकर आए थे, ज़्यादा के पास अपनी ज़मीनें थी, तो वो सोशलिज्म का ये आस्पेक्ट कि सारी ज़मीनें गवर्नमेंट की हो जाएं, उस पर मुकम्मल अमल तो नहीं हो सकता था, लेकिन ये ज़रूर हुआ कि जो जिसके पास फालतू ज़मीनें थी, जो बड़े ज़मींदार थे, उनकी ज़मीनें उनसे लेकर तो दूसरे लोगों में तकसीम कर दी गई, मुख्तलिफ लोगों में तकसीम कर दी गई, उनकी ज़मीनों की ओनरशिप है ना वो कम की गई। मुकम्मल ख़त्म तो नहीं कर सके प्राइवेट प्रॉपर्टी सिस्टम, लेकिन ये है कि उन्होंने कुछ सिस्टम बनाया। इसमें दो चीज़ें हम समझने की कोशिश करेंगे, एक कैनाल एरीगेटेड का लफ्ज़ आएगा और एक जो है ना रैन एरिया। रैन एरिया को हम कहते हैं बारानी, जहाँ बारिश पे निसार होता है, नहरें नहीं हैं, और एक हमारा नहरी निज़ाम है। तो आमतौर पे हमारा जो पंजाब का एरिया, सेंट्रल पंजाब है और जो साउदर्न पंजाब है, वो सारा कैनाल एरीगेटेड है, लेकिन जो नार्दर्न पंजाब है वहाँ पे कैनाल्स कम है और ज़्यादातर एरिया जो है वो बारानी है, बारिश पे निसार करता है। तो इन दोनों के लिए अलग अलग पॉलिसीज़ इख्तियार की गई, ये भी जहन में रखिएगा, इस टर्म्स को भी हम यूज़ करेंगे। द लिमिट ऑफ लैंड ऑनरशिप एरीगेटेड बाई कैनाल वॉज फिक्सड अप टू 150 acres। द लिमिट ऑफ लैंड ऑनरशिप एरीगेटेड बाई नेचुरल रेन वॉज अप टू 300 acres। इसमें थोड़ा हम फर्क देखते हैं कि जो लैंड ऑनरशिप है कैनाल एरीगेटेड, उसमें 150 acres से ज़्यादा ज़मीन नहीं रख सकते, अलबत्त जो बारानी एरिया है वहाँ रियायत दी गई है, वहाँ कहा गया कि आप 300 एकड़ से ज़्यादा ज़मीन नहीं रख सकते, ज़्यादा होगी तो वो गवर्नमेंट जो है वो जब्त कर लेगी, उसे अपनी ज़मीन क्लियर कर देगी और जिसको चाहे आगे तकसीम कर दे। तो ज़्यादातर सरकारी मुलाजमीन और इस तरह बंदर बाट कर ली गई थी ज़मीनें, जो किसान काश्त कर रहे थे उनको कम ही मिली हैं, उन बेचारे उसी तरह महरूम रह गए। ओनली लैंड लॉर्ड वुड पे द लैंड एंड वाटर टैक्स। उससे पहले क्या होता था, लैंड लॉर्ड किसानों को कहते थे टैक्स भी तुम अदा करो, तो अब गवर्नमेंट ने कह दिया कि नहीं, किसान टैक्स नहीं देंगे, बल्कि जो ज़मीन का मालिक होगा, ज़मींदार होगा, वो टैक्स देगा। पीजेंट वर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम लैंड एंड वाटर टैक्स, द लैंड लॉर्ड वर नॉट अलाउड टू डिस्टर्ब द पीजेंट वन साइडेडली, ओनली दोज पीजेंट वुड एविकेटेड
हु वायलेटेड द रूल्स। तो अब इसमें यह है कि उन लोगों को ज़मीन से बाहर निकाला जाएगा जो काश्तकारी नहीं करती हैं, लेकिन अगर कोई काश्तकारी कर रहा है तो बिला वजह ज़मींदार उनको डिस्टर्ब नहीं कर सकता था, उसको ये प्रूफ करना पड़ता था कि वाकई जो है ये काश्तकार गलती पर है, तब इसको निकाला जा रहा है। तो किसी को वैसे ही बेदखल नहीं किया जा सकता था काश्तकारी से। पहले तो ज़मींदार जो है जिसको चाहते ज़मीन दे देते, जिसको चाहते निकाल देते, तो ये काम जो है उसको कंट्रोल किया गया। फ्रेगमेंट्स ऑफ लैंड्स फॉर कम्बाइंड अंडर द न्यू स्कीम नेम्ड कंसोलिडेशन ऑफ लैंड। अब देहातों गांव में ये होता है ना, ज़मीनें लोग बेच रहे होते हैं, ख़रीद रहे होते हैं, फिर तकसीम भी होती है जायदाद, तो फिर ये ज़मीन के कई टुकड़े होते हैं। तो फिर ऐसा किसी के पास एक टुकड़ा अगर शुमाल में, दूसरा जनूब में, दरमियान में और लोगों की ज़मीनें, तो उन्होंने इसको कंसोलिडेशन ऑफ लैंड के नाम से कोशिश की कि लोगों की ज़मीनें इकट्ठी रहें, एक जगह रहें, उसमें ज़मीनों का तबादला करवाया गया, मुख्तलिफ मेथड इस्तेमाल किए गए, तो उसको कहा गया कंसोलिडेशन ऑफ लैंड, बिखरी हुई ज़मीनों को एक जगह लेकर आना। फाइनेंशियल एड वॉज गिवन टू अंजुमन इमदाद बाहिमी टू सपोर्ट मैकेनाइज फार्मिंग। और गांव की सतह पर लोगों का एक इत्तेहाद बनाया गया, एक फोरम बनाया गया जिसमें गांव के लोग मेंबर होते थे, उसको अंजुमन इमदाद बाहिमी का नाम दिया गया। गवर्नमेंट इनको फंड करती थी, तो इनका गवर्नमेंट चाह रही थी कि लोग जो है वो पुराने बैलगाड़ियों वाले सिस्टम को छोड़ के ट्रैक्टर वगैरह ले आएँ, थ्रेशर ले आएँ, जदीद सिस्टम अडॉप्ट करें। तो उसमें यह हो कि मशीनें बहुत महंगी होती हैं, हर शख्स अपने पास ट्रैक्टर नहीं रख सकता, सारा साल ट्रैक्टर का काम भी नहीं होता, पड़े पड़े जंग आलूद हो जाते हैं। तो अगर हर गांव एक ट्रैक्टर ख़रीद ले और वो बारी बना ले, और जो है वो थोड़ा थोड़ा वक्फा जो है ना पूरे गांव में, हर गांव का बंदा उस ट्रैक्टर को इस्तेमाल करे एक बारी पर, अपनी बारी पे, तो इस तरह जो है ना ट्रैक्टर की ख़रीदारी पर भी पैसे कम, लागत कम आएगी और सबका फ़ायदा हो जाएगा, मशीन भी ज़ाया नहीं होगी, क्योंकि मशीन ख़रीदने के बाद उसके ऊपर ख़र्चा भी बहुत आता है मेंटेनेंस पे। तो इस तरह किसान जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकता था, एक ट्रैक्टर उसके लिए हाथी के बराबर हो जाता। तो उन्होंने कहा कि ये कलेक्टिव होगा, यानी एक ट्रैक्टर पूरे गांव का होगा, और अंजुमन इमदाद बाहिमी के ज़रिए वो ट्रैक्टर ख़रीद लिया जाएगा और सारे उस ट्रैक्टर को मिलकर इस्तेमाल करेंगे। सिर्फ ट्रैक्टर ही नहीं, बहुत सारी मशीनें होती, थ्रेशर होता है और बहुत सारी इसके साथ साथ जो है वो बीज बोने की मशीन होती है, सोइंग मशीन होती है, पेस्टिसाइड्स इस्तेमाल करने की मशीनें होती। तो ये सारा बजाय कि हर शख्स खुद ख़रीदे, गांव मिलजुल कर इमदाद बाहिमी के ज़रिए वो ख़रीद लिया जाता था, और फिर उसके बाद जो है ना सारे गांव के लोग उसको इस्तेमाल करते थे। तो इसको जो है सिस्टम ऑफ अंजुमन इमदाद बाहिमी कहा जाता है। एग्रीकल्चर मशीनरी वाज ग्रांटेड ऑन इजी इंस्टॉलमेंट। तो अगर कोई शख्स बड़ा ज़मींदार है तो वो अपनी ज़मीन, अपनी मशीनरी खुद ख़रीदना चाहता है, तो उसको कर्ज़े की सहूलत दी गई कि वो कर्ज़ों में किस्तों पर जो है ट्रैक्टर ख़रीद ले, किस्तों पर बाकी मशीनरी वगैरह ख़रीद ले। यहाँ पर हमारे आज के लेक्चर का अख्तिताम होता है। इसके बाद आप इसी चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 जो है वो फिर आप नेक्स्ट टाइम सुनेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।